थंडा ज्वर और कफ पाई हरियाणा रे मेडेन फार्मास्यूटिकल तरफ प्रस्तुत 4टी कफ सिरप व्यवहार न करने को सतर्क कराइला हु। ଏହି ସିରପ ପିଇ ଗାମ୍ବିଆରେ 66 ଶିଶୁଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ପରେ ଭାରତ ସମେତ ସବୁ ଦେଶକୁ ସତର୍କତା ଜାରି କରିଛି WHO। ଲାବୋରେଟୋରୀରେ ଏହି ସିରପ ପରୀକ୍ଷା ପରେ ଆବଶ୍ୟକତାଠାରୁ ଅଧିକ ପରିମାଣର ଆଲକୋହଲ ମାତ୍ରା ଥିବା ସ୍ପଷ୍ଟ ହୋଇଛି। ଏହା କିଡନୀକୁ ପ୍ରଭାବିତ କରୁଛି ଓ ବ୍ୟବହାର ନ କରିବାକୁ ଆଡଭାଇଜରି ଜାରି କରିଛି WHO। ବଡ଼ ଖବର ସାମ୍ନାକୁ ଆସୁଛି ଥଣ୍ଡା ଜ୍ୱର ଓ କଫ ପାଇଁ ହରିୟାଣାରେ मेडेन फार्मास्यूटिकल तरफ प्रस्तुत 4टी कफ सिरप व्यवहार न करने को सतर्क कराइला WHO। यह सिरप पी गाम्बियारे 66 शिशुंक मृत्यु पर भारत समेत सबु देश को सतर्कता जारी करिछि विश्व स्वास्थ्य संगठन। लैबोरेटरी रे यह सिरप परीक्षा पर आवश्यकता ठारू अधिक परिमाण एथिरे अल्कोहल मौजूद थिबा स्पष्ट होइछि। तेबे यह किडनी को प्रभावित करुछि और एथिपाई व्यवहार न करने को WHO जारी करिछि एडवाइजरी।